Hello everyone, so how are you all? And today after a very long time I have thought ki main apna YouTube channel wapas chalu karungi because I had a lot of requests, lot of DM and my Instagram is like more or less weekends mein to it's like 4-5 mujhe message aa jate hain aur I can say few people email me as well and that is very surprising and loving too. Love you all and yeah, so today I'm thinking ki I have been telling you the topics which are like very random from here and there. So what I was thinking ki let's start a series kind of a thing, and in that series I'm going to start everything from a layout, because the first thing as an interior designer what you get is a layout, and usi layout mein aapko sara kaam karna hota hai apna. तो उस लेआउट में आई मीन हाउ डू यू अंडरस्टैंड दैट. सो टुडे द टॉपिक इज़ अबाउट लाइक व्हाट इज़ अ लेआउट, हाउ डू यू अंडरस्टैंड अ लेआउट एंड हाउ डू यू वर्क अराउंड इट. बिकॉज हर बार ऐसा ज़रूरी नहीं है कि वॉट एवर यू थिंक यू आर गोना गेट द सेम स्पेस एंड उसमें आप डिज़ाइनिंग कर सको. ऐसा तो आई मीन आई विश आई कुड गेट इट लाइक दैट, बट देन फॉर दैट यू हैव टू बी एन आर्किटेक्ट एंड अ डिज़ाइनर टुगेदर, विच इज़ लाइक which goes hand on hand but not every time, because as I told you in my previous videos ki architects ka perception for a place is very different, whereas compared to a designer ka perception for a place is very different. So but then we have to work and calibrate together, otherwise फिर what happens कि आपका thought process and the architect का thought process doesn't match with the spaces and that's where you go wrong. मतलब मोस्ट ऑफ द डिज़ाइनर्स, नॉट यू और एनी बडी पर्टिकुलरली, बिकॉज आई हैव डन सच मिस्टेक्स इन माई करियर एज वेल. सो आई लाइक टू शेयर दोज थिंग्स कि वेन यू आर वर्किंग इन अ लेआउट वट यू हैव टू अंडरस्टैंड फर्स्ट थिंग इज कि उस लेआउट का एस्पेक्ट क्या है, वट इज़ दैट लेआउट ट्राइंग टू टेल यू. आई मीन फॉर एन एग्जाम्पल लेट मी शो यू वन लेआउट एंड देन वी कैन टॉक फर्दर ऑन दैट. एंड फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू वेरी मच फॉर द लव एंड द कमेंट्स. ऑल माई कमेंट्स आर सो ब्यूटिफुल, बस हेट मुझे एक या दो लोगों में दिखता है एंड दैट टू इट इज़ ऑल नेग्लिजिबल, डजेंट मैटर टू मी, बिकॉज 99% पीपल लव मी, देन वॉट 1% मैटर्स टू मी. सो या लव यू बैक एंड लेट मी शो यू फ्यू ऑफ द लेआउट एंड देन वी कैन टॉक फर्दर ऑन दैट. सो या लेट्स गेट स्टार्टेड विद द लेआउट थिंग. And I have pulled out a very basic layout जिसमें मैंने windows भी अभी नहीं डाले हुए हैं, so that I can just make you understand that what is a layout. And in further lessons we can discuss that how to place a window, and if it is already there then how do you do the treatment for the windows and the doors, because not every time you are going to get the liberty जहाँ पर आपको client a doors या windows change करने का मौका दे. Sometimes you are going to get apartments, sometimes you are going to get fixated क्लाइंट्स की मुझे मैंने सोच के ये विंडो बनवाया, एंड देन यू हैव टू अंडरस्टैंड कि क्लाइंट का क्या परसेप्शन था वहाँ विंडो बनाने का, व्हाई डिड ही चूज टू मेक अ विंडो ओवर देयर. सो यू हैव टू डू द ट्रीटमेंट्स अकॉर्डिंगली एज अ इंटीरियर डिजाइनर. सो दिस लेआउट आई एम ट्राइंग टू एक्सप्लेन यू एज अ डिजाइनर परस्पेक्टिव ऑन अ वेरी बेसिक नोट. एज आई टोल्ड यू दिस इज, यू कैन अज्यूम दिस इज द फर्स्ट लेसन, एंड फर्स्ट लेसन मैंने चालू किया है विद द लेआउट, सो दैट वी कैन गेट स्टार्टेड विद एवरी थिंग दैट कम्स अराउंड अ लेआउट. सो say suppose, yeah, just a moment, let's say this is the drawing room, and when you enter, so while you are entering, can you see the door that I have planned very huge, correct? Some people may start thinking ki ye itna bada door abhi aapne kyun rakh diya, but you can't question client ka choice on something. Maybe client had a vision of something that you cannot understand right now, so ask for the picture. So सबसे पहला जब आपका entrance शुरू होता है वहीं से आपके perceptions शुरू हो जाते हैं for a layout, and you cannot be that rigid about your thought process कि नहीं I want a door in a certain manner. You need to ask and put questions around the layout. So the first question that should come around your brain is कि ये जो door है why is this big. So I am going to tell you this in a later point. सो लेट्स सी जस्ट कि ये डोर का एंट्रेंस हुआ, फिर देर इन योर ड्रॉइंग रूम कम्स विच इज़ 11:9 x 10. सो एवरी दैट टर्म यू सी इज इन फीट एंड इंचेस, ठीक है? सो देर इज़ अ सिटिंग एरिया इन द ड्रॉइंग रूम एंड देन यू पास थ्रू. सो देर इज़ अ पूजा नीश, दिस इज़ नॉट अ पूजा रूम,
एज यू कैन सी यहाँ पे कोई डोर नहीं है, दिस इज अ ओपन काइंड ऑफ अरेंजमेंट फॉर द पूजा. सो यू कॉल इट अ नीश एरिया फॉर द पूजा, यू डोंट कॉल इट अ पूजा रूम. अ रूम इज अ पर्टिकुलरली स्पेस वेयर जहाँ पे मतलब आपके डोर्स हैं प्रॉपर, एंड देन यू कैन गो, यू कैन जस्ट लाइक 8-10 लोग बैठ सकते हो वहाँ पे, आपका एक छोटा पूजा का स्टोर एरिया भी हो. जब बहुत छोटा 4-5 फुट या 6 फुट जितना भी एरिया है और वो ऐसा एल शेप में और मे बी यू शेप में बना हुआ है, दैट इज कॉल्ड अ नीश, नॉट अ रूम. सो हियर देर इज़ अ पूजा नीश एंड यू कैन सी इनका लिविंग रूम भी इसमें ही है. सो देर इज़ अ सेपरेट ड्रॉइंग जहाँ पे वो अपने गेस्ट्स को, मतलब कुछ गेस्ट ऐसे होते हैं वेर यू डोंट वॉन्ट कि वो पूरे घर में एंटर हो जाएँ और उनको किचन और डाइनिंग एरिया बाकी सब चीज़ का एक्सेस दिख जाए, तो दिस लेआउट इज लाइक दैट ओनली एंड यू आर गोइंग टूवर्ड्स द लिविंग रूम. ओके, एंड लिविंग के जस्ट साइड में उन्होंने डाइनिंग प्लेस किया हुआ एंड यू जस्ट सी द स्टेयर केस गोइंग अप अराउंड एंड जस्ट बिसाइड दैट यू सी द किचन. सो द किचन इज ऑलमोस्ट यू कैन से 11x10 एंड किचन के इस तरफ अगर आप देखोगे सो देर इज़ अ डोर गोइंग. सो दिस क्वेश्चन शुड अराइज इन योर हेड कि ये डोर उन्होंने वॉश के लिए दिया है. ओके फाइन, आई गेट इट, बट इनका जो लेआउट है, इफ़ यू वॉन्ट टू सी देर इज़ अ बाउंड्री वॉल क्रिएटेड लाइक दिस, करेक्ट, दिस इज़ द हाउस का लेआउट. सो मैंने बाहर का बाउंड्री वॉल नहीं दिया हुआ है सो दैट वी कैन प्रिपेयर अ सेट ऑफ क्वेश्चंस फॉर नेक्स्ट टाइम एंड आई आंसर ऑल ऑफ इट, और मे बी आई एम ओनली गोइंग टू प्रिपेयर अ सेट ऑफ क्वेश्चंस दैट कि आपको जब इस तरीके का लेआउट आता है तो आपके दिमाग में सबसे पहले क्या क्वेश्चंस अराइज होने चाहिए. बिकॉज इफ़ यू डोंट हैव योर सेट ऑफ क्वेश्चंस व्हाट आर यू लुकिंग एट. आपके पास लेआउट अगर क्लाइंट डायरेक्टली लेके आ जाए कि इसमें मुझे ये चाहिए, तो ये तो क्लाइंट की रिक्वायरमेंट है. यू एज अ डिज़ाइनर, हाउ डू यू सी द लेआउट, दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. सो दैट पर्सपेक्टिव आई एम गोइंग टू गिव यू, इसीलिए मैंने हाफ डन लेआउट अभी रखा हुआ है. नेक्स्ट टाइम वेन एवर वी आर डूइंग अ क्लास ऑन इट, ऑफकोर्स वी आर डूइंग अ क्लास ऑन इट, व्हाट द फक एम आई टॉकिंग. सो लेट्स स्टिक टू दिस. सो दिस इज अ डोर एंड दिस इज अ पैसेज यू सी राइट ओवर हियर. ओके, एंड वील टॉक अबाउट ग्राउंड फ्लोर ओनली टूडे. And then you see two bedrooms. So one bedroom, you have a TV unit over here. Bed आपका यहाँ पे है. And then there is a OTS, there is a washroom. And then you go straight, there is another washroom, straight door to door. और यहाँ पे आपका bed placed है. And ये question आपके दिमाग में आना चाहिए कि ये part आपका कैसे use होगा, how is it going to be accessible. अगर suppose, I'm just giving you एक, ये आपने layout देख लिया, so this is called layout. किसी के घर का स्ट्रक्चरल ड्राइंग, नॉट स्ट्रक्चरल, आई मीन व्हाट यू कॉल दैट, स्ट्रक्चरल इज़ क्वाइट टेक्निकल ड्राइंग, आई मीन स्ट्रक्चर कैसा दिखेगा, कास्टिंग कैसे हो रही है किस रूम की, वो उसकी जो ड्राइंग होती है उसको आप लेआउट बोलते हो इन टर्म्स ऑफ डिज़ाइन इंडस्ट्री, आर्किटेक्चर इंडस्ट्री. यस, सो या नाउ व्हेन यू सी दिस लेआउट यू शुड हैव मल्टीपल क्वेश्चंस एज अ डिज़ाइनर. So few questions that are in my head, I am going to tell you. I am going to tell you at least like 15 to 20 questions. This will tell you how to read a layout. So सबसे पहले जो entrance है, मुझे this looks like a very, अगर 11 foot 9 inch का ये entrance है, so if I want to see a ratio, I'm sorry, see the ratio, जितना ये part है versus ये door है, तो मुझे लगता है कि डोर इज़ लाइक 70% ऑफ द पार्ट, करेक्ट. सो हाउ बिग ऑफ अ डोर फॉर दिस स्मॉल ड्रॉइंग रूम, दिस इज़ द फर्स्ट क्वेश्चन आई हैव इन माई हेड एंड आई एम गोइंग टू आंसर यू दिस लेटर, कि क्लाइंट का परस्पेक्टिव क्या हो सकता है. और अगर क्लाइंट एडमेंट होता है कि मुझे इतना ही बड़ा डोर चाहिए, तो यू एज अ डिज़ाइनर हाउ डू यू सॉल्व इट, हाउ डू यू मेक अ ट्रीटमेंट आउट ऑफ दिस काइंड ऑफ सोल्यूशंस, आई मीन हाउ यू सॉल्व दिस प्रॉब्लम फॉर द क्लाइंट. ओके, सो देर इज़ अ टी वी यूनिट ओवर हियर, यहाँ पे मुझे जितने सीटिंग्स दिख रहे हैं, सो ये 10 फुट में 3 सीट्स, डू यू थिंक दिस इज़ लाइक, आई मीन 3 सीट कैसे एकोमोडेट होगा. आई जस्ट गिवन अ लेआउट जहाँ पे विच फील्स लाइक कि टू मी देर इज़ अ ग्लिच इन इट. सो इट इज़ अ ग्लिच फ्रॉम माई एंड, बट यू हैव टू राइट इट इन अ पेपर एंड पेन दैट वेदर द क्लाइंट इज एक्सपेक्टिंग अ बिगर सीट वाला सोफ़ा उसको चाहिए. कुछ लोग होते हैं जिनको 24 इंचेस 21 इंचेस के बहुत स्मॉल सीट होते हैं, दोज आर बेसिक
couches. Those are basic couch का seat होता है. But then few are bigger couches. Maybe in future I'm going to show you my house का couch. It is like one would be around 36 inches. So that is like 3 foot का एक seat हो गया आपका. So maybe the client is expecting like that. And anyways you have a small space left over here. So इतने space में मुझे लगता है कि 30-30 inch के आसपास ही होगा. This is kind of homework. Whomsoever is watching this video, this layout is becoming homework for them. कि what all you have perceived from the drawing room. So I as a designer have so many questions right here. Okay? And then the further we move, I see a puja niche which is directly facing to the living room. This I find totally fine. मतलब मुझे इसमें कोई problem नहीं समझ में आ रही है कि मतलब I need a change as a designer. I can do a proper treatment over around here. And living room sounds good. But yeah, there are two doors over here. So one door के लिए you have to have a common passage. So the common passage which is shown in this drawing seems good to me. Because from here you can go and channelize to this area and channelize to this area. So this looks good to me. So living area में अभी तक मुझे कोई problem नहीं दिखा. Whereas in dining में भी मुझे कोई problem नहीं दिखा. And stairs are good. Stairs are not disturbing anything in the between. So let's come to the kitchen area. So kitchen area में you have this small, I think this is a preparation table or maybe a pantry table, yet the question has to be built. So this questions we have to build and answers shall be coming from the client. And so this L-shaped area, so this is your preparation area, this is your cooking area, this is your cleaning area. As per me, I as a designer can perceive this perception from my end. बट क्लाइंट के तरफ से ये भी हो सकता है कि मुझे यहाँ पे सिंक चाहिए एकदम दूर एंड मुझे यहाँ पे आपका फ्रिज रख दो, यहाँ पे मुझे कुकिंग एरिया चाहिए. सो दीज आर द काइंड ऑफ क्वेश्चंस जब व्हेन यू सी अ लेआउट इट शुड कम इन योर हेड एंड यू शुड बी टेक्निकली नॉलेजेबल इनफ टू काउंटर द क्वेश्चन कि अगर क्लाइंट ने यहाँ पे अपना सिंक सोचा हुआ है तो अगर यहाँ पे अगर उसने अपना कुक टॉप सोचा हुआ है, से सपोज क्लाइंट ने अपना यहाँ पे कुक टॉप सोचा हुआ है राइट with a four burner thing or anything like that. And then यहाँ पे उसने अपना sink सोचा हुआ है. So tell me how many times it is it feasible कि client यहाँ पे cooking कर रहे हैं फिर उसके बाद अपनी चीज़ें यहाँ लेके जा रहे हैं. And then it is not that convenient. But आपको जानना होगा कि client के कुछ और shortcomings भी हैं, उन्होंने कुछ सोच के ये किया हुआ है. You cannot just impose your thinkings on the client directly. This is what जनरली इंटीरियर डिज़ाइनर्स डू और यहीं पर आपका प्रोजेक्ट डाइसी हो जाता है. दिस इज़ वेयर क्लाइंट्स एंड डिज़ाइनर्स डोंट अलाइन. फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू लेट देम एक्सप्लेन देयर एंटायर लेआउट द वे हाउ आई एम एबल टू. अभी जो मैंने किया, जो पिछला जो प्रोसेस था लेआउट समझने और समझाने के प्रोसेस में, वट आई डिड वॉज मैं अपने भी परसेप्शंस रख रही हूँ और क्लाइंट की कुछ चीज़ें हैं वो समझा भी नहीं मैंने. बिना समझे हुए ही आई डिड ऑल माई वट यू कॉल विथ माई एक्सपीरियंस. मैंने सब कुछ अपना डेटा स्प्लिट आउट कर दिया रादर देन लिसनिंग टू द क्लाइंट. सो वी हैव टू लिसन टू द क्लाइंट एज वेल. सो दिस वॉज समथिंग, अगर मैं ये स्टार्टिंग से समझाती तो आई थिंक इट वुड हैव बीन अ बिट कॉम्प्लिकेटेड एंड इस तरीके से नहीं समझ पाते. सो मे बी देर इज़ अ डिफरेंट परसेप्शन ऑफ द क्लाइंट कि उसको किचन में वहाँ पर पर्टिकुलरली सिंक क्यों चाहिए. सो उस क्यों का आंसर यू हैव टू गेट इट इन द लेआउट ड्यूरेशन ओनली. सो लेआउट से फर्स्ट थिंग क्या होता है, यू अंडरस्टैंड द लेआउट एंड यू बिल्ड सर्टन क्वेश्चंस एंड ऑन टॉप ऑफ दोज क्वेश्चंस यू गेट द आंसर्स फ्रॉम द क्लाइंट और उन आंसर के बेसिस पे ही आप अपनी डिज़ाइनिंग चालू करते हो. सो लेआउट से आपको सबसे पहला जो हेल्प मिलता है दैट इज़ कि यू अंडरस्टैंड वेदर द लेआउट इज़ अप्रोप्रिएट विद द क्लाइंट चॉइस और नॉट. और अगर क्लाइंट के सिलेक्शन कुछ और हैं बट उनको अवेयरनेस नहीं थी एंड देन दे गॉट दिस लेआउट, then you have to educate them कि ये layout आपके लिए appropriate नहीं है. there are few changes that you have to make. and if the client was thoughtful enough कि नहीं I had a good idea कि मुझे यहाँ पर यही चीज़ें चाहिए थी and I saw it beforehand, I bought it कि मुझे I'm fine with the sink area, I'm fine with the cooking area, I'm fine with the living area. say suppose I'll tell you, मैंने बहुत सारे layout में रायपुर में तो मैंने specially देखा है कि what they do is यहाँ पे अगर डोर है तो इफ़ दिस इज़ द डोर राइट, से सपोज इफ़ दिस इज़ द डोर ओवर हियर, व्हाट दे डू इज़ बहुत बड़ी बड़ी विंडोज़ यहाँ पे उन्होंने लगा दिया है. अब विद दोज विंडोज़ टीवी बिल्कुल यहाँ पे आ रहा है.
तो रिफ्लेक्शन तो डायरेक्टली आएगा, और या तो उनको बहुत कर्टन्स लगाने होंगे, जो जस्ट सोफा के पीछे सो मेनी कर्टन डजंट मेक सेंस. सो दिस इज द एरिया वेर यू हैव टू गिव द विंडो, और मे बी अकॉर्डिंग टू द क्रॉस वेंटिलेशन. सो दीज आर द थिंग्स दैट यू हैव टू टेक केयर वाइल यू आर लुकिंग एट द लेआउट. सो दिस इज वॉट इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग एज अ इंटीरियर डिजाइनर, इज टू अंडरस्टैंड that what layout are you working in, whether it is client appropriate, whether it is design appropriate, whether it is technically matching the things that we design in a house. And if it doesn't, then you have to educate the client and you have to reiterate the things accordingly. And if you don't have a chance to reiterate, then maybe in this series only third or fourth class I'm going to tell you that whatever given layout you have to work around that, and then how you glide through the given situation. So that is another thing. Being a designer, you have to be capable enough for such things coming around in your career. So I think, yeah. So this was about the kitchen area and the living area. I find it very cool. I mean, I don't have to see any changes according to me. मुझे कोई दिक्कत नहीं होगी इसमें काम करने में. Let's go to the bedroom. देन सो दिस इज़ द बेडरूम. अब बेडरूम में जैसा इन्होंने बेड का कास्टिंग किया हुआ है, दिस इज़ सो गुड. कुछ लोग ऐसा करते हैं, ये डोर है एंड देन दे कीप द बेड लाइक दिस, विच इज़ नॉट गुड, बिकॉज समबडी एंटरिंग फ्रॉम हियर उसे डायरेक्टली आपका बेड व्यू पूरा, मतलब एस्थेटिकली इट इज़ नॉट कंसिडर्ड गुड एंड टेक्निकली ऑल्सो इट इज़ नॉट कंसिडर्ड गुड. सो वाई आई एम गोइंग टू टेल यू प्रोबेबली इन द नेक्स्ट क्लास. So yes, and this layout is absolutely fine when you just enter और आपका bed यहाँ पे, and then you have the TV unit over here, and यहाँ पे आपका कोई disturbance नहीं है. So bed अगर आपका इतना बड़ा है तो where are you going to keep the cupboard, where are you going to keep the study unit. So these are few certain questions it naturally arises in your head as a designer when you see a bedroom. And मुझे ये bedroom 11x14x10 का दिख रहा है. So it means the bed is of a bigger size. The bedroom is appropriate because इतना बड़ा तो bed, अगर 10x11 का bedroom है so imagine उसमें king bed कितना कितना तो ही घटिया लगेगा. I mean कितना तो ही what do I tell you, I mean it is not proportionately correct नहीं लगेगा. कोई layman भी देख के इस चीज़ को बता देगा. So these are quite few little things that you have to explain your client. But how can you explain your client not having a knowledge for your own self? So this is very important कि किस लेआउट में क्या फिट बैठता है. You have to understand that. That is very important as well. So I think I was able to explain कि a layout is just not a layout interior designer के perspective से. There are so many questions involved. There are so many perceptions involved. You have to accommodate client के requirements as well. And rightly so, with your technicalities को भी आप disturb नहीं कर सकते. मतलब you have to be smart enough to calibrate with the client's requirement and within staying the technical requirement of a certain place that how it should be designed. तो आपको ये rhythm तो बना के चलना होगा as a designer. So I think I was able to quite explain कि layout मतलब generally what all you have to see in the layout. So that you have to, I'm not gonna cut this, ठीक है. So that is what you have to एक्सपेक्ट आउट ऑफ अ लेआउट, कि आपको देखते ही सबसे पहले एक विजन समझ में आता है कि अच्छा मेरे क्लाइंट की थॉट प्रोसेस ये है. माई क्लाइंट, अगर आपने लेआउट देखते ही ये समझा कि उनका लिविंग रूम बहुत छोटा है, उनका ड्राइंग छोटा है, उनके रूम्स बड़े बड़े, बेडरूम्स काफ़ी बड़े ह्यूज साइज़ के हैं, देन यू शुड अंडरस्टैंड कि मे बी द क्लाइंट इज़ अ पर्सन हु लाइक्स टू स्पेंड मोर ऑफ देयर टाइम इन देयर बेडरूम्स. सो यू हैव टू गिव मोर इम्पॉर्टेंस टू द स्पेसेस वेयर they have chosen to be bigger while they were purchasing the house. And sometimes clients are not aware as well. ये उनको बहुत बाद में पता चलता है कि they're being bluffed, क्योंकि salesmen जो होते हैं ना real estate वाले ऐसा बेचते हैं clients. In the next video I'm going to tell you कि how you read a layout as a designer. So I'll prepare a set of questions. Say suppose I'm going to prepare like 30 questions around a layout on a basic note. फिर उसके बाद we will expand it कि बेडरूम्स में आपके कितने पर्सनल डेटा वाइज क्वेश्चंस होते हैं, लिविंग रूम में कितने क्वेश्चंस होते हैं, जैसे क्लाइंट लेफ्ट हैंडेड है या क्लाइंट राइट हैंडेड है,
क्लाइंट की क्या बेसिक रिक्वायरमेंट है, डू दे हैव समबडी विद स्पेशली चैलेंज्ड फिजिकल रिक्वायरमेंट होती है किन्हीं लोगों की, एंड सम पीपल हैव पेट, सम पीपल हैव न्यू बॉर्न बेबी, सम पीपल हैव एल्डरली पीपल. सो लेआउट की अंडरस्टैंडिंग इज इन अ वेरी डेप्थ के मैनर में. इट इज़ नॉट जस्ट अ बेडरूम की जहाँ पे आपको सिर्फ बेड लगाना है, एक साइड टेबल्स लगाने, एक एक लिविंग एरिया है वहाँ पे एक सोफा लगा दो, एक टीवी चिपका दो. इट्स नॉट दैट मतलब ये तो कारपेंटर्स कर लेंगे, बट बीइंग अ डिज़ाइनर यू गो इनटू द डीप, आई मीन डीपेस्ट रिक्वायरमेंट ऑफ द क्लाइंट, जो इवन क्लाइंट को भी अभी तक के नहीं पता है. सो वंस यू स्टार्ट रीडिंग द लेआउट देन यू अंडरस्टैंड कि वट माइट हैव एंटाइज द क्लाइंट टू बाय सच काइंड ऑफ अ लेआउट. यू हैव टू अंडरस्टैंड द thought process of the client and then only you'll be able to prepare the set of questions that are appropriate jinse aapke design data proper nikal ke aayenge, and then you'll be able to design exactly what the client wants. So let's talk about it in the next video. Thank you, love, keep loving me. Mwah. Love you all, bye.